प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग के लिए लाया हूँ। अब देख कर ही समझ गए होंगे फ्लिपकार्ट से है, आज ही डिलीवर हुआ है। मेरे USB केबल है, तो देखते हैं मैंने जिस प्रोडक्ट को ऑर्डर किया था वही प्रोडक्ट आया है कि नहीं। तो अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। पहली बार तो नहीं कटा। बिल है, इसको साइड में रखते हैं, बाद में देखेंगे। अनब्रांड का ही है ये प्रोडक्ट, तो देखते हैं कट करके। एक और सील है यहाँ पर, इसको भी कट करके लेते हैं। USB केबल है ये, और एक ऑनलाइन के लिए एक फीडबैक है, देख सकते हो। और कुछ नहीं है बॉक्स में, ये ऑनलाइन प्रोडक्ट यूज करके अब कैसा जो फीडबैक है ये साइड में रखते हैं। असली ये है प्रोडक्ट, इसको देखते हैं। तो लंबा है ये, नॉर्मल केबल से ये थोड़ा मोटा है, बहुत अच्छा है। आप देख सकते हैं कितना है यहाँ पर, बहुत बड़ा टेबल को भी कवर कर चुका है। ये निकल जा रहा है, तो बड़ा है। कोट में जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है ना, वो यहाँ इस जगह पर होता है, जो फट जाता है। तो देखते हैं फ्लेक्सिबिलिटी कैसा दिया हुआ है। नॉट गुड। ओके ओके, बढ़िया तो मैं नहीं बोलूंगा, ये पर फट जाने का चांसेस है। इसको देखते हैं, यहाँ पर सेम ही है। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इस जगह पर ही होता है, जल्दी फट जाता है ना। और तो ठीक है, सेम ही है। तो एक चीज इसका प्लस पॉइंट है, मोटा है। दूसरे केबल से मार्केट में प्रोडक्ट मिलता है उसके तरह, तो ये बढ़िया ही लग रहा है मुझे। अब देख सकते हैं इसका बिल है, मुझे पड़ा है 89 रुपीज में। मुझे कोई डिलीवरी चार्ज नहीं लगता, मैं प्राइम में सदस्य हूँ, इसलिए इसको इस प्रोडक्ट को डिलीवरी चार्ज में नहीं लगा। 89 रुपीज पड़ा है। तो यही था वीडियो। तो वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा और लाइक बटन को दबाइएगा, इससे मुझे इंस्पिरेशन और मिलेगा आगे और वीडियो बनाने में। तो कमेंट में मुझे बताइएगा वीडियो कैसा लगा। वीडियो लाइक एंड शेयर कर देना। मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। यही दोस्तों, और एक नया प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग लेकर मिलेंगे आप लोगों से। बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।